आइए सुने प्रख्यात ललित निबंधकार, कला इतिहासकार और संस्कृतविद श्री नर्मदा प्रसाद उपाध्याय के ललित निबंध संकलन वृक्ष अभिमन्यु से उनका एक और बहुचर्चित ललित निबंध, फिर फूले पलाश तुम। पलाश, तुम फिर फूल उठे, डालियां ढक गई, झुक गई चारों तरफ। तुमने अपनी केशरिया आभा बिखेर दी, उत्सव मनने लगे तुम्हें खिलते देखकर। तुम फूले हो और सब बसंत के रंग में डूबे हुए हैं। तुम फूले हो और प्रकृति केशर से नहा उठी है। तुम फूले हो और बांसुरी बज उठी मन की। तुम फूले और तुम्हें देखकर नवोढ़ा लजा गई। उसके कपोल भी तुम्हारी पांखुरियों की तरह आरक्त हो उठे। तुम्हारे फूलते ही रस, रंग और गंध का सैलाब उमड़ पड़ता है। तुम ऋतुराज के राजा हो। तुम्हें अच्छी तरह याद होगा, सदियों पहले एक चंचल नवयौवना ने तुम्हें ब्रज के आसपास फैले वन की पगडंडियों से बीना था और तुम्हें कालिंदी के पानी में भिगोकर उस केशरिया जल से एक सांवरे को सिर से पांव तक नहला दिया था। उस सलोने युवक ने भी यही किया और दोनों पलाशमय हो गए। यह घटना तो तुम्हें जरूर याद होगी, क्योंकि तुम उसी पल से तो पलाश हुए, वरना उसके पहले तुम इसी पल की तलाश में भटका करते थे, फूल कर झर जाया करते थे। समय यूं ही फिसल जाया करता था। राधा ने तुम्हारे फिसलते पलों को अपनी पलकों पर रोककर तुम्हें पलाश बना दिया। तुम चिर ऋणी हो राधा की दृष्टि के। यदि वो तुम पर न पड़ती तो तुम अचिन्हे ही रह जाते। राधा तुम्हारी अस्मिता की पहचान है। तुम में न तो गंध है न रूप, फिर भी तुम बसंत के नायक पुष्प हो। जानते हो क्यों? इसलिए कि तुम्हारा रंग वासंती है और तुम्हारे पोर पोर से केशर की पीताभ आभा झांकती है। तुम्हें भले भंवरे न घेरे रहें, लेकिन उनकी गुंजार का सार तो तुम्हारे वासंती वैभव में समाया रहता है। इसीलिए तुम बसंत के सच्चे प्रतिनिधि, प्रतीक और प्रतिमान हो। तुम हो भी बड़े उदार मना। उन पगडंडियों पर बिछ जाते हो जो तुम्हारे पेड़ के नीचे से गुजरती हैं। तुम उन पुष्पों में से नहीं हो जो सूख कर डालियों पर ही झड़ जाते हैं, या जिनकी पांखुरियां हवा में सूख कर इधर उधर कहाँ उड़ जाती हैं पता ही नहीं लगता। तुम्हारे पल्लवित रहने और सूख जाने में कहीं अंतर नहीं जान पड़ता। यही तो मौलिक गुण है तुम्हारी प्रतिष्ठा का। तुम फूले भी बसंत के लिए और सूखे भी बसंत के लिए, अवसरवादी नहीं बने। तुम्हारे इसी समर्पण ने तुम्हें वसंत की आत्मा बना दिया। तुम्हारा वसंत के प्रति यह मौन समर्पण ही तो तुम्हें ऋतुराज के प्राणों के रूप में प्रतिष्ठित कर गया। तुमको लेकर जाने कितनी कविताएं रची गई होंगी, गीत लिखे गए होंगे, जाने कितने मधुर कंठों ने उन्हें गाया होगा, मगर अपने इस प्रशस्ति गान से तुम आज तक अप्रभावित ही रहे। कई फूल ऐसे होते हैं जिन्हें प्रशस्ति गान सुनने की आदत हो जाती है। वे बिना प्रशस्ति के कुम्हला जाते हैं, मुरझा जाते हैं, लेकिन तुमने प्रशस्ति को कभी प्रतिष्ठा ही नहीं दी। शायद उसका यह कारण है कि तुम आभिजात्य पुष्प नहीं हो, तुम जंगल के फूल हो। बिना किसी के उगाए तुम्हारा पेड़ उगाता है और बिना किसी प्रयास या मान मनोबल के तुम खिल जाते हो। तुम्हें न तो उपवन चाहिए न माली। तुम्हें अपनी अस्मिता की पहचान बनाने के लिए किसी प्रदर्शनी की भी जरूरत नहीं। इसलिए तुम जमीन से उगे, उसकी मिट्टी में रचे बसे नैसर्गिक फूल हो। जो फूल गमलों में सजे रहकर प्रदर्शनियों में इतराया करते हैं,
वे खत्म हो जाते हैं किसी तुकबंदी की तरह। मगर तुम तो वसंत की रामायण हो, जिसे सदियों से गांवों की चौपाल चौपाल पर गाया जा रहा है। ज्यादातर फूल सौरभ से सराबोर होते हैं, जिनमें गंध नहीं होती, उनमें रूप होता है। लेकिन तुम में न तो गंध है न रूप, सिर्फ अपने आत्मसम्मान के ओज की आभा है। मगर एक बात जो किसी दूसरे फूल में नहीं, वह तुम में है। तुम सूखने के बाद और जीवंत हो जाते हो। तुम्हारी पांखुरी पांखुरी से केसरिया रंग झरता है। असंख्य होलियां और रंग पंचमियां तुम्हारे नाम हैं। ब्रज की वीथियां सदियों से तुम्हारे अमिट रंग की साक्षी हैं। अपने अस्तित्व को मिटाकर दुनिया को केसरिया रंग से रंग देने वाले तुम्हारे अनूठे व्यक्तित्व ने तुम्हें सदैव के लिए अमर कर दिया। तुम्हारे रंग से होली का ऐसा अनोखा त्योहार मनाया जाता है जो छोटे बड़े, अमीर गरीब, ऊंच और नीच के सारे भेद मिटा देता है। इस दिन नेह की स्निग्धता में सारी मलिनता बह जाती है। तुम्हारे रंग में सराबोर होकर भले कुछ पलों के लिए ही सही, लोग सारी कटुता, सारा वैषम्य, सारा द्वेष भुला बैठते हैं। ऐसा रंग किसी दूसरे फूल में नहीं होता। तुम्हारे इसी रंग ने तुम्हें अमर पहचान दे दी और तुम प्रीति के प्रतिनिधि पुष्प बन गए। मैं बचपन से तुम्हें वसंत में देखता आ रहा हूं। तुम्हारी प्रवृत्ति नहीं बदली। तुम वैसे ही हो आज भी, जैसे बरसों पहले थे। वरना बचपन से आज तक मैंने बहुत बदलाव देखे हैं। मैंने गुलाबों तक को अपना रंग बदलते देखा है। जैसे जैसे वक्त आगे बढ़ता गया, फूलों के रंग और आकार बदले। हो सकता है कि यदि तुम भी अपना रंग बदल लेते तो उपवनों की शोभा बन जाते। सिर्फ वसंत में फूलने की बजाय 12 माह फूलते। हो सकता था कि तुम में गंध भी आ जाती। लेकिन सच यह भी है कि फिर तुम्हारा नाता न तो ब्रज की वीथियों से रहता, न वृषभानुसुता राधा से। फिर तुम्हारे नाम न कोई होली रहती, न बसंत पंचमी। तुम्हारा रंग भी भले केसरिया होता, मगर वह चढ़ता नहीं किसी पर। तुम्हारी पांखुरियों की कोई पूछ नहीं होती। उपवनों में फूलते और झर जाते, इससे ज्यादा कोई उपलब्धि नहीं होती। उपवनों में फूलने वालों को वास्तव में कुछ हासिल नहीं होता, बल्कि खो ज्यादा जाता है। जंगलों के फूल भले अचिन्हे रहें, लेकिन वे कुछ खोते नहीं। उनकी पहचान बरकरार रही है। तुमने भले कुछ ना पाया हो, मगर अपनी पहचान बनाए रखी है। और इसी पहचान के कारण न तुमसे ब्रज छूटा, न वृषभानुसुता। तुम यदि अतीत के इस मधुर रिश्ते से अपने आप को काट लेते, तो फिर न तो तुम्हें वर्तमान पूछता, न भविष्य। आज तुम अतीत की धरोहर, वर्तमान की पूजा और भविष्य की श्रद्धा के रूप में मनमानस में समाये तो हो। वसंत में आम की बौर भी आ जाते हैं। आम्र मंजरियां जब आम की वृक्षों पर खिल उठती हैं, तब वसंत की शोभा दोगुनी हो उठती है। तुम्हारे पुष्प और आम की मंजरियों से ढकी पगडंडियों पर विचरण करना एक अद्भुत सुख से आत्मसात करना होता है। आम्र मंजरियां और तुम दोनों ही प्रहरी हो बसंत के, मगर तुम दोनों में फर्क भी है। आम्र की मंजरियां तो बाद में हरी कैरियों में, कच्चे आमों में बदल जाती हैं, लेकिन तुम तो अपना सर्वस्व ही वसंत पर न्यौछावर कर देते हो। तुम्हारी हर पांखुरी सिर्फ वसंत के लिए ही खिलती है और वसंत के लिए ही झड़ जाया करती है। तुमने वसंत के साथ अपने आप को इतना आत्मसात कर लिया कि कहीं कोई भिन्नता नहीं रही। तुम ही वसंत के अर्घ्य बन गए और तुम ही आचमन। इस विषमता भरे
वैषम्य से भरपूर संसार में जब अपने इस समर्पण भाव से तुम्हें खिला देखता हूं तो मन प्रणामों से भर उठता है। कितना मुखर है तुम्हारा मौन। यदि कोई तुम्हारे इस प्रेरणा भरे वैविध्य के सच्चे अर्थों में दर्शन करे तो वह धन्य हो उठे। इस विचित्र संसार में यही सबसे बड़ी कठिनाई है कि हम प्रेरणा के लिए या तो देवताओं की ओर देखते हैं या उन मनुष्यों की ओर जिन्हें हमने देवता बना दिया। प्रेरणा के सच्चे स्रोत तो तुम्हारे जैसे गंधहीन वनों और प्रांतरों में खिलने वाले वे फूल हैं जिनकी कोई अपेक्षा नहीं होती, लेकिन जो अपनी समूची अस्मिता में प्रेरणा के पुंज होते हैं। मैं तो उस समय की राह देख रहा हूं जो तुम्हें पहचानेगा और तुम्हें तुम्हारे गुणों के अनुरूप सच्ची प्रतिष्ठा देगा। इसलिए पलाश, तुम फूलते रहो। जैसे इस बार फिर फूले वैसे ही तुम सदैव फूलते रहना। मैं देख रहा हूं आने वाली पीढ़ियों को जिनके हाथ नमन की मुद्रा में जुड़े तुम्हारे कुसुमित होने की प्रतीक्षा कर रहे हैं। जो पीढ़ियां आने वाली हैं वे वसंत को सच्चे अर्थों में पहचानेंगी, तुम्हें अपनी पूरी समग्रता में अंगीकार करेंगी। इसलिए तुम फूलना और फिर फूलते ही रहना पलाश।